أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه إنا كفيناك المستهزئين حاضرين گرامی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب و حقوق کے تعلق سے بات چل رہی تھی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب و حقوق میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا، آپ کی اطاعت و فرما برداری کرنا، آپ سے حد درجہ محبت کرنا، آپ کی عزت و توقیر کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اٹھنے والے اعتراضات کے جواب دینا، آپ کی ڈیفنس کرنا، دفاع کرنا، آپ کے نصرت و تائید کرنا، آپ جن سے محبت کرتے ہیں ان سے محبت کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جن سے نفرت کرتے ہیں ان سے نفرت کرنا۔ پھر اس کے بعد بات ہماری رکی تھی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع اور ڈیفنس میں، آپ کے نصرت اور تائید میں ہم غلط اقدام نہ کریں، قانون ہاتھ میں نہ لیں، قانونی کارروائی کریں۔ کیونکہ جو لوگ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتے ہیں، آپ کی انسلٹ کرتے ہیں، آپ کی بے عزتی اور آپ کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے ہم ان کو نمٹ لیں گے، ہم دیکھ لیں گے۔ تو ہمیں چاہیے کہ اللہ کے حوالے کر دیں۔ اسی سلسلے میں میں نے آپ کے سامنے سورۃ الحجر کی آیت نمبر 95 پڑھی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا اِنَّا كَفَيْنَاكَ الْمُسْتَهْزِئِينَ، اے نبی آپ کی استہزا کرنے والوں سے، آپ کی انسلٹ کرنے والوں سے، آپ کی توہین کرنے والوں سے، آپ کی شان میں گستاخی کرنے والوں سے ہم کافی ہے، ہم نمٹ لیں گے۔ اس نے کہا، اللہ نے کہا، اللہ اکبر۔ اب آئیے میں آپ کو نبی کے زمانے سے لے کر آج تک، آج کے ادوار تک کیسے کیسے اللہ تعالیٰ نے کیسے کیسے نبی کی شان میں گستاخی کرنے والوں کی گرفت کی، ان کی پکڑ کی، اور ان سے اللہ تعالیٰ کافی ہو گئے۔ سب سے پہلے آپ کی شان میں گستاخی کرنے والا آپ کا سگا چچا ابو لہب تھا، جس نے آپ کی شان میں گستاخی اس وقت کی جس وقت آپ نے سب سے پہلے دعوت و تبلیغ کا کام علی الاعلام شروع کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنائے گئے، نبی بننے کے بعد 3 سال تک چھپ چھپ کر دعوت و تبلیغ کا کام کی۔ شروع میں اللہ نے یہ حکم دیا تھا کہ چھپ چھپ کے دعوت و تبلیغ کا کام کریں۔ 3 سال کے بعد یہ حکم ملا فاستع بما تؤمر، اے نبی جو حکم آپ کو ملا ہے اب آپ علی الاعلان کہو، ڈنکے کی چوٹ کہو، علی الاعلان کہو۔ یہ حکم ملنے کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے کہ میں نے بارہا کہا، اس زمانے کا سٹیج، اس زمانے کا میڈیا صفا کی پہاڑی کو استعمال کیا مگر اس کی غلطیوں کو چھوڑ دیا۔ اس زمانے میں
किसी को अहम खबर देनी होती सफा की पहाड़ी पर वो नंगे खड़े हो जाते थे और कपड़ा निकाल के वो कहते थे अना नदीरुल उरियान, मैं नंगा डराने वाला। सारे लोग जमा होते और अहम बात उनको बताते। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां खड़े हुए और आपने कहा कि अना नदीरुल मुबीन, मैं खुला डराने वाला। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको जमा किया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबके सामने खड़े हुए, सारे मक्के वाले वहां पर जमा थे, आपने तौहीद की दावत से पहले, शिर्क से रोकने से पहले अपने अखलाक व किरदार को पहले पेश किया। पहले अपने अखलाक व किरदार को पेश किया है तो सबसे पहले आज मुसलमानों को चाहिए कि हमें अपने अखलाक की इसलाह कर लें। नबी ने फरमाया, लोगों बताओ, मैंने तुम्हारे दरमियान जिंदगी के 40 साल गुजारे हैं, क्या तुमने मेरी जिंदगी के 40 साल के 40 पन्नों में कोई धोखा देखा, झूठ देखा, किसी के हक मारते हुए देखा, कोई गलत काम तुमने देखा है? जबकि ऐसे माहौल में जहां बुराइयों की जड़ थी, हर तरह की जड़ें पाई जाती थी, अरब में, मक्के मदीने में और अरब के दीगर कबाइल में कोई बुराई ऐसी नहीं थी जो उनके अंदर ना पाई जाती। सब कुछ, चोरी, डकैती, जिनाकारी, शराब नोशी और मार पीट, एक दूसरे के साथ खून खराबा करना, डाका डालना, लोगों के माल लूटना, हड़पना, बेइज्जती करना, शिर्क बिदात खुराफात, हर तरह की बुराई आप सोचते जाइए, सब बुराइयां उनमें पाई जाती थी। लड़कियों को जिंदा दरगोर करना, हराम तरीके से माल खाना, हर चीज। ऐसे वक्त में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैंने तुम्हारे दरमियान 40 साल गुजारे हैं, बताओ तुमने कुछ देखा है? सब ने बैक जबान कहा कि नहीं, हमने कभी आपको झूठ कहते हुए नहीं पाया, आपने कोई गलत काम नहीं किया। नबी ने सबसे पहले अपने एतमाद को बहाल किया, उसके बाद फरमाया कि देखो, जब मैंने दुनिया के मामले में झूठ नहीं कहा, कभी आखिरत के बारे में झूठ कहूंगा? हो ही नहीं सकता है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत तबलीग का काम शुरू किया। आपने कहा कि देखो, एक अल्लाह की इबादत करो, मैं पहाड़ी के पीछे भी देख रहा हूँ, सामने भी देख रहा हूँ, और याद रखो, अगर मैं कहूँ कि यहाँ से कोई हमलावर तुम पर हमला होने के लिए आ रहा है, तुम यकीन करोगे? कहा कि हाँ यकीन करेंगे। नबी ने कहा कि जहन्नम से, आग से डरो, शिर्क से बचो। जो ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको तौहीद की दावत दिए, तकरीबन लोग मानने के लिए तैयार हो गए, माहौल अच्छा बन गया था, बने बनाए माहौल को खराब करने वाला आपका चचा अबू लहब था। सब खामोश थे, लेकिन अबू लहब कौम का सरदार, बड़ा इंसान और घर का फर्द है। अरबी का शायर कहता है कि दुल मुदविल कुर्बा अशद मदादतन अला नफ्स, एक होता कोई दूसरे कह रहा है, कुछ तकलीफ दे रहा, जुल्म कर रहा है, मुखालिफीन है, दुश्मन है, वो तो उनको उनका शेवा है, मुखालिफीन, मुआनिदीन, मुहाकदीन और कीना कपड़ रखने वाले, ये तो तकलीफ देंगे, जुल्म करेंगे, परेशान करेंगे, ये तो है उनका शेवा। लेकिन जब कोई अपना तकलीफ देता है ना, ज्यादा तकलीफ होती है। जिन पे एतमाद होता है वो अगर तकलीफ दे तो ज्यादा तकलीफ होती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को घर से उम्मीद थी, अबू लहब ने सबसे पहले तकलीफ दी। उठा और हाथ हिला हिला कर उसने कहा, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या इसके लिए तूने हमको जमा किया? तुझे कोई दूसरा काम नहीं है? हम मसरूफ हैं, कितने काम में मसरूफ थे, और तूने जमा करके इतना डरा के धमका के करके ये कहा? लोगों, मेरा ये भतीजा पागल हो गया है, दीवाना हो गया है, इसकी बात मत सुनो, इसलिए कि इसकी अकल ठिकाने पर नहीं है। पूरा बने बनाए माहौल बिगड़ गया और उसने उंगली हिला हिला कर, हाथ हिला हिला कर सबके सामने नबी की गुस्ताखी किया, नबी का इंसल्ट किया, कहा कि तब्बन लका अली हादा जमातना, तुझे बर्बादी हो, हलाकत हो, तूने इसीलिए हमको जमा किया इसके लिए।
अल्लाह ताला को यह अदा सख्त नापसंद आई। फौरन अल्लाह ताला ने आयत उजा उतारी और कहा तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अगना अनहु मालहु व मा कसब सयस्ला नारन ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد। अबू लहब को अपनी औलाद, उसके बहुत सारे औलाद थी, बड़ा दौलतमंद इंसान था, बड़ा खूबसूरत था, तो उसको अपनी अफराद, अपने इख्तदार इख्तियार अफराद, अपने औलाद और अपने दौलत पे बड़ा नाज था, बड़ा गुरूर था, मैं बड़ा खूबसूरत, मैं सरदार इंसान, मेरे इतने अफराद हैं, मेरे पास इतनी दौलत है, मेरे पास ये उदर मनसब है। अल्लाह ने फरमाया नबी हलाक नहीं होंगे, अय अबू लहब तू हलाक होगा, तेरा हाथ हलाक और बर्बाद हो जाएंगे। तब्बत यदा अबी लहब, अबू लहब के दोनों हाथ बर्बाद हो गए, अभी हुआ नहीं लेकिन अल्लाह ने कह दिया कि हो गए। कुरान इतना बड़ा मोजेजा है, इसके बाद अबू लहब कई साल तक जिंदा रहा लेकिन उसको ये सोच आई ही नहीं कि अगर मैं इस्लाम कबूल कर लूं तो इस कुरान के जुमले को जाहिरी तौर पर झुटला सकता हूं कि देखो कुरान तो कह रहा तब्बत यदा अबी लहब, मैं तो इस्लाम कबूल कर लिया हूं, मैं तो ईमान कर लिया हूं, लेकिन अल्लाह ताला उनको सोच नहीं देता है। इसलिए एक उर्दू का शायर कहता है कि जब किसी आदमी के जवाल का वक्त आता है ना, उसकी अकल ठिकाने पे नहीं रहती है, तो कुव्वत फिक्र अमल पहले फना होती है, कुव्वत फिक्र अमल पहले फना होती है, तब किसी कौम की अजमत पे जवाल आता है। हाँ, आदमी सोचता गलत रास्ते पे जाता है, अमल नहीं करता है, सिर्फ गलत सोचता गलत सोचता, याद रखो उसके जवाल की अलामत है, वहीं से वो जवाल पजीर होता है, उसको सोच आई नहीं है। और अल्लाह ने इस गुस्ताख रसूल को ऐसे इबरतनाक सजा दिया कि उसका सारा जिस्म सड़ गया, सड़ गया, उसको नाज था अपने जिस्म पे, बड़ा खूबसूरत था, इसीलिए उसका नाम अबू लहब, लहब यानी आग के शोले को कहा जाता, इतना चमकता उसका जिस्म था। अल्लाह याद रखो, जो जिस चीज का गुरूर दिखाता है, ये अच्छी तरह सुन लो, जो जिस चीज का गुरूर दिखाता है अल्लाह उसी चीज से उसको जलील करता है, उसी जगह से, उसी चीज से, और उसी चीज जिससे वो गुरूर दिखाता है ना, उसी चीज से अल्लाह उसको जलील करता है। इसको अपने खूबसूरती पे नाज था, सारा जिस्म सड़ गया, अपने आलो औलाद पे नाज था, जब जिस्म सड़ गया इसके घर वालों ने बदबू को बर्दाश्त नहीं कर पाया और ले जाके किसी एक दरख्त के नीचे डाल दिया घर से बाहर। कब मर गया पता नहीं, मर के जिस्म सड़ गया पता नहीं, उसके बाद दूर से हिलाकर देखे कि हाँ मर गया है, अब कुछ हिस्स हरकत नहीं है। फिर उसके बाद उसके लिए गड़ा खोदा गया, गड़ा खोदने के बाद दूर से लकड़ियों से ढकेल ढकेल के ले जाके उसकी लाश को डाला गया गड़े में, और दूर से पत्थर और मिट्टी डाल डाल के उसके ऊपर उसके कब्र को बंद किया गया। करीब मा अगना अनहु मालहु व मा कसब, न माल काम आया, न दौलत काम आई, न उदर मनसब काम आया, न आलो औलाद, कुछ नहीं। याद रखो गुस्ताख रसूल को अल्लाह ताला दुनिया में सजा देता है। दूसरा वाकया ले लें, ये सही बुखारी की हदीस है। अनस रजी अल्लाह ताला अनु बयान करते हैं कि कान रजुलु नसरानियन अस्लम, एक नसरानी आदमी फअस्लमा, इस्लाम कबूल कर लिया, उसको लिखना पढ़ना आता था, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कातिबे वही बनाया, सूरह बकरा आल इमरान वगैरह उसने लिखा है। उसके बाद मुर्तद हो गया, इस्लाम छोड़ के फिर गया, मुर्तद हो गया और नबी की शान में गुस्ताखी करने लगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुछ वही वही नहीं आती, हम लोग जो वही लिखने वाले लिख कर देते वो वही सबको सुनाते हैं, ढोंगी कहेगा ना उस बिल्ला। इतना बड़ा इल्ज़ाम अल्लाह को बिल्कुल पसंद नहीं आया। चंद दिनों के बाद ये मरदूद मर गया। मर जाने के बाद आपको पता है कि नसारा लोग कैसे कॉफिन में बॉक्स में बंद करके दफन करते हैं। सुबह सवेरे लोगों ने देखा उसकी लाश जमीन से बाहर पड़ी हुई है। लोगों ने इल्जाम लगाया हो ना हो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों का काम है। ये तो हर जमाने में अहले बातिल का शेवा रहता, कुछ भी हो वो अहले हक पे डालो, कुछ भी हो इल्जाम इस पे डालो। हाँ, ये तो रहता ही है, ये हक को बातिल की कश्मकश, याद रखिए।
उसके बाद दूसरे दिन ये लोग क्या किए, गड़ा ज्यादा खोदे, गड़ा ज्यादा खोद के उसको दफन किए। फिर दोबारा दूसरी रात दफन करने के बाद सुबह उठ के देखते हैं उसकी लाश बाहर पड़ी हुई है। फिर लोगों ने कहा कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथियों ने किया। तीसरी रात इन लोगों ने ये किया, तीसरी बार अच्छे से गड़ा खोदे, जितना खोद सकते थे उतना गड़ा खोद के उसको दफन किए। तीसरी सुबह भी लोगों ने देखा उसकी लाश बाहर पड़ी हुई है। गुस्ताखे रसूल की लाश को जमीन भी जगह देने तैयार नहीं है, उसकी लाश बाहर पड़ी रही, सड़ी गली और परिंदों ने नोच नोच के खाया, मदीने के सारे लोगों ने देखा है। इब्रता कंचा उसके बाद आइए, अबू लहब का बेटा, अबू लहब का बेटा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी से निकाह हुआ। जब आप नबी बने, अबू लहब ने गुस्ताखी किया और बेटों से कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों को तलाक दे दे। तलाक दिए और नबी के पास आकर बहुत अनाप शनाप करते हुए बकते हुए नबी के चेहरे पे थूका, अबू लहब का बेटा। अल्लाह ताला ने वो थूक नबी के चेहरे तक नहीं लाया, अल्लाह हिफाजत फरमाता है, लेकिन अल्लाह के रसूल ने फरमाया अल्लाह तेरे कुत्तों में से बास कुत्ते को इस पे मुसल्लत कर दे। बस एक जुमला था। अबू लहब और अपने औलाद के साथ वो एक मर्तबा सफर में था, पड़ाव डाले रात का वक्त। अबू लहब ने कहा देखो नबी के जुमले में इतना यकीन, मोहम्मद ने मेरी औलाद को बद्दुआ दी है, मुझे डर है कि बद्दुआ लग जाएगी। वल फदल मा शहिदत बिहिल आदा, फजीलत की बात वो है दुश्मन भी रह रह कर इकरार करने पर मजबूर हो, नहीं इनके पास खैर है। तो दुश्मन फिर भी ये सोच रहा है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुमले में बात है, तासीर है। उसने कहा एक काम करो, टेंट जो लगाते हो ना, मेरे बेटे को बीच में रखो और अतराफ में टेंट लगाओ, गोल लगाओ। ऐसे ही किए। रात में एक भेड़िया आया, किसी को कुछ नहीं किया, इतने लोगों में वो घूमते घामते घूमते घामते सीधा अबू लहब के बेटे के पास पहुंचा, उसको चीरा फाड़ा और निकल के चला गया। सुबह उठ के देखा कि इसका बेटा चीरा हुआ पड़ा हुआ है। गुस्ताखे रसूल, इबरतनाक सजा, याद रखो। आगे चलो, इब्ने असाकिर ने, इब्ने असाकिर बहुत बड़े मुअर्रिख है और तारीख की उनकी किताब है तारीख इब्ने असाकिर, उसमें ऑथेंटिक सही सनद के साथ उन्होंने एक वाकया जिक्र किया। हलाकू खान अभी इस्लाम कबूल नहीं किया था, बड़ा मुखालिफ था इस्लाम का। उसके दरबार में उसके उस अपने मजहब का एक मजहबी रहनुमा, एक आलिम बैठ के नबी की शान में गुस्ताखी कर रहा था, नबी की शान में गुस्ताखी कर रहा था। उसके दरबार में एक कुत्ता बांधा हुआ था, हलाकू खान के दरबार में एक कुत्ता बांधा हुआ था। वो गुर्राने लगा, बहुत ज्यादा गुर्रा रहा था। हलाकू खान ने कहा कि खामोश हो जाओ। दरबारियों ने कहा कि शायद तुम कुछ कह रहे हो, ये कुत्ते को पसंद नहीं आ रहा है। उसने कहा कि नहीं नहीं नहीं, ये मेरे एक्टिंग जो मैं कर रहा हूँ, ये हाथ हिलाते हुए शायद कुत्ते को बुरा लग रहा इसलिए कर रहा। उस खामोश नहीं हुआ, नबी की शान में गुस्ताखी करता गया, कुत्ता आपे से बाहर हुआ, रस्सी तोड़ा, तोड़ने के बाद उस बलऊन पे लपका, उसका गला पकड़ा, सारी दरबारियों ने छुड़ाने की कोशिश किया, नहीं छुड़ा सका। जब तक ये मलऊन नहीं मरा, कुत्ते ने उसको छोड़ा नहीं, दरबार में उसका हशर किया, याद रखो। गुस्ताख रसूल, इब्ने असाकिर ने नकल किया और उलेमा ने ताकिक में कहा कि बिल्कुल ऑथेंटिक रिवायत है ये, याद रखो गुस्ताख रसूल। अब आओ, एक अभी चंद अयाम पहले की बात है, सोडेन का वो इंसान जिसने नबी की शान में गुस्ताखी करते हुए इहानत आमेज कार्टून बनाया था, है ना, और बड़ा दुनिया में हंगामा हुआ, अबिला हुआ, कार्टून बनाया था उसने नबी के खिलाफ। उसके बाद उसके खिलाफ कार्रवाई हुई और केस हुई, मुकदमा हुई। उसने कहा कि मुझे अपनी जान का डर है कि मुसलमान कुछ करेंगे, मुझे सिक्योरिटी चाहिए। हर वक्त चार सिक्योरिटी के साथ वो फिरता था, सामने दो पीछे दो, कार जबरदस्त कार के साथ, हर तरह बुलेट प्रूफ, फ्ला प्रूफ, क्या क्या प्रूफ हो सकता है सब कर लिए। हाँ, लेकिन अल्लाह के सामने तुम क्या प्रूफ करोगे? हाँ,
उसके बाद चंद अय्याम पहले की बात है, सारी दुनिया ने देखा, न्यूज़पेपर में सब कुछ आया है। आज भी जाके आप पुराने न्यूज़पेपर देखो, ये वाकया मौजूद है, सारी दुनिया ने देखा। ये जा रहा था अपने सिक्योरिटी के साथ, कार के साथ, उसकी कार किसी ट्रक से किसी से टकराई और कार में आग लग गई, सारे उसके सिक्योरिटी के साथ कार के साथ जल भुन के राख हुआ, सारी दुनिया ने देखा। गुस्ताखे रसूल, तुम्हारा ये अंजाम होगा होगा होगा, याद रखो। इसीलिए हमें क्या करना है, मैं ही कह रहा नौजवानों, तुम आपे से बाहर नहीं होना। लोग जो अपने पॉलिटिकल पत्ते खेल रहे हैं तुम उसमें, या पॉलिटिकल जो जाल बिछा रहे हैं उसमें तुम फंसना नहीं। कानूनी कार्रवाई करो, इंसाफ मिला अच्छी बात है, नहीं मिला अल्लाह के हवाले करो। इस आयत को बार बार पढ़ो, इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ीन, ऐ नबी आपकी इंसल करने वालों से हम काफी है। ऐसे आपको बेशुमार मिसालें मिल जाएंगी। आज भी जो लोग नबी की शान में गुस्ताखी किए हैं, छुपते छुपते फिरते हैं, अपने ही मुल्क में नहीं आ सकते हैं, अपने ही इलाके में नहीं फिर सकते हैं, क्यों? आपने चंद अय्याम पहले देखा होगा कि सलमान रुश्दी का क्या हाल हुआ। इतनी सिक्योरिटी के बावजूद भी ये अल्लाह की तरफ से, वमा यअलमु जुनूद रब्बिका इल्ला हु, ये अल्लाह ताला भेजता होगा कि अल्लाह के लश्कर और फौज को अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता है, कहां से आ जाता है और क्या अंजाम हुआ। तस्लीमा नसरीन का क्या हाल है। चंद दिन पहले मैंने बंगाली में एक आर्टिकल पढ़ा, उससे किसी ने इंटरव्यू लिया। वो इतनी परेशान है, क्या कितनी परेशान है। उसने कहा, उसका यह था कि एक मर्द जब चार शादी कर सकता है, औरत क्यों नहीं कर सकती है। और नबी की इसमें उसने किताब लिखी, लज्जा जिसको कहा जाता है, लज्जा के माने हया, हम जानते हैं। तो उसके बाद वो कह रहे कि आज तक मर्दों ने सब मुझे इस्तेमाल कर करके आज मैं जब मेरी जवानी खत्म हो गई, मेरे कोई पुरसाने हाल नहीं है, इतनी पछता रही है, परेशान हाल है, ना घर की ना घाट की, अपने वतन में जा नहीं सकती है, मारे छुपते फिर रही है, कभी भी किसी मुल्क में किसी इलाके में ऐलान जा नहीं सकती, ये सजा नहीं था। और क्या बोलो, गुस्ताखे रसूल, तुम ये सोचते जाओ, तुम देखते जाओ, एक गुस्ताखे रसूल को अल्लाह ताला बख्शेगा नहीं। बहरहाल खुलासा कलाम यही हुआ कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी से हमें परहेज और गुरेज करना है, और जो लोग करते हैं उनको भी हम पैगाम देते हैं कि याद रखो, इस्लाम ये कहता है ला तसुब्बुल्लदीन यदउना मिन दूनिल्लाह, जो लोग अल्लाह को छोड़ के पुकारते हैं उनको गाली मत दो, गैरुल्लाह को गाली मत दो, ये कहा गया है। तो जब इस्लाम ने यह कहा कि तुम गैरुल्लाह के गाली मत दो, तो गैर को भी हम ये पैगाम देते, तुम भी हमारे माबूद और हमारे जो रहनुमा है, हमारे जो नबी, उनको बुरा भला मत कहो। मुसलमान भी को चाहिए कि किसी और के इंसल्ट ना करें, हकीकत बयानी करें, यह और बात है। दुआ रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबारक तआला हमें और आपको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आदाब व हुकूक का पास और लिहाज रखने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सल्लल्लाहु अलैहि नबी मुहम्मद।